had golden dreams. उन दोनों के सपने सुनहरे सपने थे. Both of them. उन दोनों के. But the word of God says. लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है. Lord came. प्रभु आए. Holy Spirit came. पवित्र आत्मा आए. Somebody say Holy Spirit came. कोई कहे पवित्र आत्मा आए. Amen. Intervening your matter. मुझे माफ करना, लेकिन इस बात में मैं कुछ करने आया हूँ. मैं हस्तक्षेप करने आया. मैं हस्तक्षेप करने आया हूँ. I have come to disturb you. मैं तुम्हें परेशान करने आया हूँ. I have come to bother you. मैं तुम्हें तंग करने आया हूँ. I know you have a great dream. मैं जानता हूँ तुम्हारे सपने महान हैं, अच्छे हैं. I know you have a big dream. मैं जानता हूँ तुम्हारे सपने बड़े हैं. I know you have a golden dream. मैं जानता हूँ तुम्हारे सुनहरे सपने हैं. The Bible says. बाइबल कहती है. They were engaged. उनकी मंगनी हो चुकी थी. Amen. Amen. Mary was engaged with Joseph. मरियम की मंगनी यूसुफ के साथ हो चुकी थी. Amen. Amen. It means they are half married. इसका मतलब है कि आधी शादी हो चुकी थी. Amen. Amen. They must be planning for offer for a beautiful drink. हो सकता है वो कहीं अच्छे जगह घूमने की योजना बना रहे हो. Are you with me what I'm saying? आप लोग मेरे साथ हैं. Hallelujah. Hallelujah. But in their golden dream. लेकिन उनके सुनहरे सपनों में. God came. प्रभु आए. And said. और कहा. Sorry. मुझे माफ करना. I have come to disturb you. मैं तुम्हें तंग करने आया हूँ. I have come to break your golden dream. मैं तुम्हारे सुनहरे सपनों को तोड़ने आया हूँ. I have a purpose for your life. मेरे पास तुम्हारे जीवन के लिए उद्देश्य है. You were planning so many things. तुम बहुत सारी चीजों की योजनाएं बना रहे हो. Yeah. We all three are coming with you. हम तीनों तुम्हारे पास आ रहे हैं.
golden dream. To know that your dreams are not broken by devil anymore, but it is God who broke your dreams for a purpose. Wanted to be queen, but today you are not queen because God has broken your dream. You wanted to be an officer, but you are not an officer. It is not devil, but it was God who broke your dream. Hello. Mary and Joseph and tell them, my dear friends, my beloved, we have come to tell you that Jesus is coming in your womb. Holy Spirit is going to come on your head, and I have come to tell you that your dreams are broken now. A virgin lady found with a child from the Holy Spirit. Are you with me? Amen. Amen. Just think about it. You're planning for your marriage. You're planning for your golden dreams. And God said, hey, stop. Ruk jao. One second. I have something to tell you. I'm going to put my child, this heaven's child, in your womb. Just 1 second. I am waiting for you. I want to tell you something. I am sorry that I am going to be rude with you. I am going to be hard on you. But I have to do this. Hallelujah. Because not you, but the world is in bad need.
you. To fulfill something on this earth so that the earth can be saved. Thank you.
I do not do, somebody else will do. हम हमेशा इस गलतफहमी में रहते हैं कि यदि मैं नहीं करूंगा तो कोई और करेगा. If I am not chosen for this, somebody else will do it. कि यदि इस काम के लिए मैं नहीं चुना हुआ हूं तो कोई और चुन लिया जाएगा. That is wrong. ये गलत है. That is not biblical. ये बाइबल के अनुसार नहीं है. God has chosen you for a purpose. परमेश्वर ने आपको उद्देश्य के लिए चुना है. If you will not do it, यदि आप इसे नहीं करेंगे, no one will do it. कोई और इसे नहीं करेगा. You want me to prove it? क्या आप मुझे चाहते हैं कि मैं इसे साबित करूं? God sent you a prophet. परमेश्वर ने दानी से कहा, My child will come through your lineage. और मेरा बच्चा, मेरा बच्चा, तेरे शरीर के खानदान से आएगा. But Abraham messed up. लेकिन अब्राहम ने बहुत गलती कर दी. He messed up. वहाँ पे गलती की. When he went with Hagar. जब वो हागर के साथ गया. What happened? वहाँ पे क्या हुआ? When he went with Hagar. जब वो हागर के साथ गया. He got Ishmael. उसे इश्माएल मिला. But God has not changed his plan. लेकिन उसके बाद परमेश्वर ने अपनी योजना नहीं बदली. God has already promised that I have chosen you and my generation will come from you. परमेश्वर ने पहले अब्राहम से वादा किया था कि मैंने तुझे चुना है और मेरा वंश तेरी ही पीढ़ी से आएगा. So what happened? तो क्या हुआ? God waited, Abraham waited. परमेश्वर ने इंतजार किया, अब्राहम ने भी इंतजार किया. Then Isaac came. उसके बाद इसहाक आया. Let me tell you some more example. मुझे और उदाहरण आपको बताने दीजिए. Hallelujah. Hallelujah. God sends many prophets in the Old Testament. पुराने नियम में परमेश्वर ने बहुत सारे भविष्यवक्ताओं को भेजा. You know Samson. आप Samson को जानते हैं. He almost messed up. उसे लगभग सब कुछ खत्म कर दिया. When he went to Dara. जब वो दैना के साथ गया. What happened? क्या हुआ? He committed the adultery. वो उसने व्यभिचार किया. But what happened? Samson was called to spoil and destroy the whole Philistine. Samson was called to spoil and destroy the whole Philistine. So what did he? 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 And they planted the what did he? After that, what did he? They went back and then they tied him on the rope. After the pillars. After the pillars, they took him and they bound him. What happened? So what happened? It's still he destroyed the whole Philistine. After that, the whole He was just trying something. He was just trying to कुछ कोशिश कर रहे थे. No. नहीं. Jesus was only the way that God was left with. और यीशु मसीह एक बात ऐसे मार्ग कह गए थे जिसके जो परमेश्वर के पास एक आखिरी मार्ग था. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. अगर यीशु नहीं करता तो कोई नहीं करता. आप और मैं कभी नहीं कर सकते थे. और जिस काम को आपको चुना गया है वो आप ही करेंगे. और आप सोचेंगे मैं कहीं और चला जाता हूँ, मैं कुछ और कर लेता हूँ और इस काम को कोई और कर देगा, तो ये आपकी गलतफहमी है, परमेश्वर की गलतफहमी नहीं. और अगर आप नहीं करेंगे तो वो वही होता रहेगा. आप सोचते हैं कोई दूसरा दास आके वो काम को करेगा. नहीं, दूसरा दास आकर अपने कामों को करेगा जिसके लिए उसको चुना गया. वो आपके कामों को नहीं करेगा. हेलो. आमीन. आमीन. That is why, my friends, God has to break your golden rings. So that, for one thing, so that he can do something from heaven. Let me tell you, many of us are thinking that why we are not successful in our life. Amen. Why our condition is so worse? We
It is us. Oh, how can? It is me. Oh, main hu. It is not David who doesn't obey. Aur ye wo shaitan nahi hai jo agar nahi manta. It's not he who doesn't pray. Ye wo nahi hai jo prarthna nahi karta. It's not he who doesn't worship. Wo shaitan nahi hai jo aaradhan nahi karta. It is not he who doesn't come to church. Ye wo nahi hai jo church nahi aata hai. It's not he who doesn't keep the holiness. Aur ye wo nahi hai jo pavitrata ko barqarar nahi rakhta hai. It is us. Wo hum hain. Who doesn't pray? Jo prarthna nahi karte. Who doesn't read Bible? Jo Bible nahi padte hain. Who doesn't obey? Jo aagya nahi mante hain. Who is not faithful? Jo imandar nahi hai. Who is not ready to sacrifice? Jo balidan karne ke liye taiyar nahi hai. So who is the biggest enemy? To Satan se bada dushman kaun hua? We are the biggest enemy. Hum apne hi sabse bade dushman hain. Hello. Hello. Are you with me? Kya aap mere saath hain? Are you with me? Kya aap mere saath hain? Amen. Amen. हम अपना काम कोई भी नहीं कर रहे, ना प्रार्थना कर रहे, ना बाइबल पढ़ रहे, ना पवित्रता व्रत करा रहे, ना उपवास लेते हैं, ना कुछ करते हैं। सिर्फ एक रोबोट की तरह संडे चर्च आ जाते हैं, वापस घूम के घर चले जाते हैं। मिला क्या? जीरो। आपका दुश्मन आपको चाहिए, आपको चाहिए कि किसने आपको बर्बाद कर दिया। जाओ और अपने आप को मारो अच्छे से, क्योंकि आपने ही अपने आप को बर्बाद किया। शैतान की कोई मजाक नहीं कि वो आपको बर्बाद कर सके। हेलो, आप कहते किसने मुझे खा लिया? आपकी सोच ने। आपकी सोच आज तक बदली नहीं, इसलिए आपके हालात आज तक बदले नहीं। कोई आपको बुगाड़ बिगाड़ने वाले, कोई कोई शैतान आपको कुछ नहीं कर सकता। इट इज ओनली devil, not devil, it's you. वो शैतान नहीं है, वो आप हैं। Amen. Amen. जब वही परमेश्वर शैतानों के बीच में बाकियों को आशीष दे सकता है, तो आपके ऊपर कोई स्पेशल शैतान लगाए हुए? Amen. कुछ स्पेशल है आप? Are you with me? क्या मेरे साथ हैं? Are you with me? क्या मेरे साथ हैं? I'm going to finish it now. मैं इसे खत्म करने जा रहा हूँ। You're already late. हम पहले से ही बहुत देर से चल रहे हैं। Go and see yourself. जाइए और अपने आप को देखिए। In the mirror. शीशे में। Look at yourself. अपने आप को देखिए। What you have been doing? आप क्या कर रहे हैं? And I want to tell you something. और मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। If he has broken your golden dream. यदि उन्होंने आपके सुनहरे सपनों को तोड़ा है। You are blessed. तो आप आशीषित हैं। You are blessed. You are chosen. आप चुने हुए हैं। He has something great in his mind for you. उनके मन में आपके कुछ महान बातें जरूर हैं। Amen. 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 Don't you know, so Lord, प्रभु मैंने वो रिश्ता छोड़ दिया, वो लड़का चला गया, वो लड़की चली गई, काश मैं वहां रहती, काश मैं वहां रहता, काश मेरे पास वो गाड़ी होती, काश मैं आज उस घर में होता, काश मैं आज उस नौकरी में होता। अगर काश वो आपके लिए होता तो आज आप यहाँ नहीं होते। परमेश्वर ने गलती नहीं की और अनजाने में नहीं, बहुत जान जान के अपने आपके सारे सपने तोड़े हैं, ताकि स्वर्ग की कुछ बातें आपके जीवन से पूरी हो सके। हम कहते हैं हमारी बेइज्जती हुई है, बेइज्जती की बात करूंगा आप सुन, आपके कान पक जाएंगे, अभी सुनने लायक नहीं रहेंगे। मरियम की तरह बेइज्जती नहीं हो सकती जो शादी से पहले गर्भवती हो गई। यूसुफ की तरह बेइज्जती नहीं हो सकती जो समाज में सबसे उच्च, सबसे ऊंचे जात का व्यक्ति था, यहूदी था और एक ऐसी औरत को अपने घर में लेकर आ रहा था। यीशु मसीह से ज्यादा बेइज्जती नहीं हो सकती जो दुनिया में एक नाज़ायज के रूप में आया। आप क्या बेइज्जती की बात करते हैं? क्या मेरे साथ? हालेलुया। लोगों को समझ में नहीं आया कि पवित्र आत्मा के द्वारा कैसा है। आपको क्या लगता है कि उस टाइम पर उन लोगों ने मान लिया होगा कि तेरे घर में जो है वो पवित्र आत्मा की ओर से? आज अगर आप बोलेंगे आज तो भी नहीं लोग मानेंगे। उस टाइम की बात तो छोड़ दीजिए। आमीन। परमेश्वर ने उनके सुनहरे सपने तोड़े नहीं, इतना बुरा हालत में छोड़ दिया कि वो कहीं के नहीं रहे। कुछ लोगों की हालत आज ऐसी हो गई है, उनको लगता है
सुना तो ये था कि यीशु चंगाई देता है, सुना तो ये था कि यीशु छुटकारा देता है, सुना तो ये था कि यीशु ये करता है। आज कहाँ है वो? आज वो इसलिए नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी कुछ प्लान करके बैठा है, वो पहले से ही कुछ योजना बना के बैठा है। कुछ ऐसा है जो आपके जीवन में होने जा रहा है जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी, और कुछ ऐसा है जो आपके लिए रखा गया है। इतने सुनहरे सपनों को तोड़कर, आपकी सारी ख्वाहिशों को रोककर, आपके सारे अरमानों पर पानी फेंककर वो यहां तक आपको इसलिए नहीं लेकर आया कि चले बेचे ना, इसलिए लेकर आया है कुछ उसका काम करें। कुछ ऐसा काम है जो उन तीन लोगों ने वहां डिसाइड किया है और एक एक करके आपको आगे बताने वाले हैं। हालेलुया, आमीन। समरी से बिहोर to talk to me. The Lord is coming to talk to me.